और ये हो गया आपका टाइम स्टार्ट। और बड़े भाई अगर आप इनको कम से कम समय दे पाते तो छोटे भाई ये आगे चैलेंज हार जाते हैं। जैसे अरे ये क्या आपने तो पूरा मूवी बन लिया और आप आगे, और ये क्या 12-13 सेकंड में ही आपने तो खत्म कर दिया बड़े भाई। और आप थोड़ा कम समय दोगे इनको तो छोटे भाई कम समय के हिसाब से हार जाते हैं। और आप थोड़ा अगर फास्ट करोगे तो अच्छा रहेगा। और ये क्या बड़े भाई आपने तो खत्म ही करने वाले हो, लेकिन आपको साथ ही साथ ये खाने के बाद मुंह खोल के जीभ निकाल के भी दिखाना है, जिससे कि हमारी ऑडियंस को पता चल सके कि हाँ ये सारा का सारा नहीं हो गया। मुंह वैसे रखने नहीं देना है बिल्कुल भी। और थोड़ा टाइम का अभाव देखो ना, आपको टाइम भी देखना